الرحيم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور هدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صدق الله العظيم. اے لوگوں تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نصیحت اور نصیحت آ چکی ہے اور تمہارے دلوں میں جو بیماری اس کی شفا ہے ہدایت ہے اور رحمت ہے ایمان والوں کے لیے. قرآن کے بارے میں فرمایا جا رہا ہے کہہ دیجئے کہ اللہ کے فضل سے اس کی مہربانی سے جو چیز نازل ہوئی اس کو تمہیں خوشی منانا چاہیے. فلیفرحوا تمہیں خوشی منانا چاہیے. یہ اس سے بہتر ہے جو لوگ جمع کر رہے ہیں دنیا جو جمع کر رہے ہیں اس سے بہتر یہ. تو کائنات کی سب سے عظیم چیز اگر ہے تو اللہ کا کلام. بہت ساری چیزیں ہیں نا اس دنیا کے اندر وہ اور دنیا کے ماورا عرش کرسی لو قلم اوپر ہیں آسمان زمین یہ سب ادھر ہیں. سب سے عظیم اگر چیز ہے تو اللہ کا قرآن مجید ہے کیونکہ اللہ کی صفت ہے. ہر چیز اللہ کی مخلوق ہے یہ اللہ کی صفت ہے اس لیے عظیم ہے. اس لیے فرمایا گیا کہ جو ہے خوشی کرو ایسا اس چیز اللہ نے تمہارے پاس بھیجی. تو اس کتاب سے کچھ تھوڑی چیزیں تو سنا رہا ہوں میں. بغیر معنی سمجھے بھی تلاوت کے مفید ہونے پر دلیلیں تو تک سے پڑھت کیا تھی ہو چکا ہو. اندر آواز پہنچ رہی ہے؟ بغیر معنی سمجھے تلاوت کے مفید ہونے پر دلیلیں کیا کیا ہیں وہ پہلا دل کیا ہے. علماء کے نزدیک تو قرآن کے الفاظ ارے وہ تو اللہ کا کلام ہے اس کے الفاظ بھی بہت مانا تو مانا رہے الفاظ بھی بے انتہا جو ہے قدر و قیمت کے اور معنی سمجھ میں نہ اس کی تلاوت صاف سے خالی نہیں. مگر گزشتہ چند صدیوں سے کچھ ایسے لوگ نکلے ہیں جو کہتے ہیں کہ طوطا مینے کی طرح پڑھ لینا بالکل بیکار ہے وقت کا ضائع کرنا ہے. اس نظریے کے غلط ہونے پر دلیلیں پیش کر رہے ہوں. تعجب کی بات ہے کہ عزر علیہ السلام بنی اسرائیل کے نبی تھے تو جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے مار دیا تھا ان پر موت تاری کی تھی پھر اٹھا دیا. اٹھانے کے بعد انہوں نے تورات پوری زبانی سنا دی سب نے اللہ کے بیٹے کو بیٹھ سے اللہ کے بیٹے قرآن میں آتا نا مسیح علیہ السلام کو یہ لوگ الگ عزر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بولتا یہود زبانی سنا دیا انہوں نے. اور مسلمانوں کے اللہ جلوشن اپنے کلام میں سکھی سے جونے کے لیے لطف احسان کو قرآن شریف کھلا موجودہ ہے کتنے لوگ یوز کرنے دیکھ رہے سو نہیں ہزاروں لاکھوں لوگ حافظ یہ کتنا بڑا موجودہ ہے کیا بولنا ہے اللہ کے بیٹے بولنا تو اللہ جل شانہ نے اپنے کلام شریف کے حفظ زیادہ ہو جانے کے لطف و احسان کو قرآن شریف کا کھلا ہوا معجزہ کے طور پر فرما رہا ہے. ورنہ اس سے آدھی مقدار کتاب بھی یاد کرو کون بھی کرتا ہے اس سے اس کی سے والیوم کے لحاظ سے تھوڑی آدھی کتاب کو یاد کرو نہ کون سی کتاب یاد نہیں کر سکتا تو ناممکن ہے. یہ صرف قرآن کا معجزہ ہے کہ قرآن یاد ہوتا ہے. دوسری دلیل کیا ہے؟ اللہ کے نشاط فرمایا الف لام میم کی تلاوت پر 30 نیکیاں ملتی ہیں. تو کیا مطلب بولو الف لام میم کچھ مطلب مانا اللہ کے سب کے مانے جانے والا نہیں پھر کیا کرتے ہو نہیں پڑھتے اس کا مطلب نہیں چھوڑ دیتے کیا کوئی ایسا نہیں کرتا وہاں سے. حالانکہ حروف کے مقطعات کے معنی کوئی شخص نہیں ہوتا بلکہ بڑے سے علماء بھی
उसकी सही माना मुराद क्या है कोई भी नहीं जानता, अल्लाह के सिवा नहीं लिखते हर जगह। वल्लाहु आलमु भी मुरादे भी जालिक, इसकी क्या मुराद है अल्लाह ही जानने वाला है इसका सही माना, तफसीर में लिखते। कुरान के माने समझे बगैर इसको हिफ्ज करना, इसकी तिलावत करना तोती के रट्टे के माने इससे कोई फायदा नहीं है इसका। इनका कौल सरासर बातिल है, इनके दिल में कुरान मजीद की अजमत, इनके दिल कुरान की वजह से खाली, और इनकी जबानें इसकी जरूरत से मुनकिर है। इधर मॉडर्न किस्म के लोग हैं जो इस तरह कहते रहते। तीसरी दलील, इमाम अहमद बिन हम्बल से मनकुल है। इमाम अहमद बिन हम्बल का वाक्य जो है शायद किसी जगह यहाँ है, वो जो है उस जमाने में जो खलीफा कहलाते थे हारून रशीद मामून मुतवक्किल, लंबा सिलसिला है उनका। तो जो है उसने जो है फलसफे से मुतासिर हो गया, उन्हें बोला कुरान मखलूक को बैठा, उन्हें बोले कुरान मखलूक नहीं अल्लाह कलाम है, अब दूसरे सब क्या करेंगे। दूसरे उलमा जो है थे उलमा बहुत से डर को जो है सब जो है बादशाह की हाँ मिलाने लगे, बोले न कुरान जो है कलामुल्लाह है मखलूक नहीं है। सिद्ध आ गया बादशाह की इनकी चर लगी वहां से, इनको जो है कैद में रखा, कूड़े बरसाए, देखो ऐसे कूड़े बरसाए गए कि हाथी पर हाथी तड़पता था, ऐसे कुर्से हो गए, ऐसे मामूली कोड़े नहीं, चुप जरा सा थप क्या होगा थप नहीं, वैसे कूड़े बरसाते थे। फिर बुला के बोला देखो अहमद मैं तुमको अपने बेटे से चाहता हूं, तुम छोड़ दो ये, देखो बुझ बोले हो कुरान कलाम अल्लाह है ला मखलूक, और उसको आ गई उसको। लोग समझते थे कि क्या कब उनकी उसी में जो उनकी जान जाती थी वो अहल होता था मालूम। तो सब शायद किसी जगह है यहां अरबी में, इतना बड़ा उन्होंने कुरान से जो ये मसला उठा था अपनी जान पर खेल कर किया, ये अंबिया वाला काम था जी, आम लोगों का काम नहीं, उलमा से बढ़कर जिस अजीमत यानी जिस अजीमत का उन्होंने मुजाहरा किया उसमें। तो इमाम शाफी उनके उस्ताद हैं, इनके उस्ताद हैं, तो वो किसी दूसरे में काम करते हैं। उन्होंने बोले ऐसा हुआ क्या है, तो उन्होंने जो कपड़े पहने थे वो लेकर हो मुझे, वो कपड़े जो है पानी में धो के उसको पी लिया उन्होंने, इमाम शाफी की तो अपने शागिर्द के कपड़े धो के पहन लिया पी लिया उन्होंने, क्या उनका मकाम हो सकता बोलो। हाँ तो उन्होंने क्या बोला, इमाम अहमद से मनकूल है कि मैंने रब्बुल इज्जत को ख्वाब में 100 मरतबा देखा, 100 मरतबा अल्लाह की ज़ियारत की, ख्वाब में अल्लाह को देखना मुमकिन, शक्ल सूरत क्या वो नहीं, बस अल्लाह को बस किस सूरत में देखा है देखा है। फिर पूछ के यार आपका तकरुब हासिल करने के लिए जिन चीजों का तकरुब हासिल करते हैं सबसे अफजल जरिया क्या है, अल्लाह से पूछा ना। तो फरमाया अहमद मेरा कलाम है, अल्लाह तआला ने क्या जवाब दिया, मेरा कलाम है, तकरुब हासिल करा जाए तो मेरा कलाम था। मैंने रस किया है परवरदिगार समझ करके न समझ कर, समझ कर पढ़े कि न समझ कर पढ़े, फरमाया समझ कर पढ़ो या बेसमझ पढ़ो, देखो अल्लाह ताला खुद बोल रहे समझ कर पढ़े या बेसमझ, दोनों सूरतों में मेरी नजदीकी का जरिया कुरान है। अब क्या सवाल करने वाला को एतराज करने वाला क्या एतराज करता है बोलो, एतराज करना करने वाला क्या एतराज करता बोलो। जब कोई शख्स कुरान करीम की तिलावत करता है फिर उसके बाद जो बादशाह आते गए उसके जो 3-4 तो गुजर गए उन पर ईजा देते, बाद में एक आदमी के नरम पड़ गया, फिर जो है उनको इज्जत के साथ वो किया, फिर उनको जो है बाद में मसला हल हो गया, लोग सब मान लिए कुरान अल्लाह का कलाम है करके, फिर उनके घर को जो है तो जैसे रुपये कहते हैं ना तोड़े गए थे, तोड़े भेजा कितने की थैली भर को, तो उन्होंने बोले मुझे वो कोड़े अच्छे थे ये तोड़े अच्छे नहीं बोले क्या बोला लोग उनके जुमले कैसे, वो कोड़े मुझे अच्छे थे ये तोड़े अच्छे नहीं मुझे, किस मकाम पर थे देखो इमाम अहमद बिन हम्बल।
जब कोई शख्स कुरान करीम की तिलावत करता है तो तिलावत के अनवार और तजल्लियात इसे हासिल होते हैं और तिलावत के सवाब और फैज बरकात से महरूम नहीं रहेगा, ख्वाह माना समझे या न समझता। इसकी मिसाल ऐसी है कि आप एक फल या मिठाई लाते हैं, मुझे न तो इसका नाम मालूम है न मैं इसके तासीरात जानता हूँ, मगर लाइली अगर मैं फल या चीनी खाता हूँ तो एक आप एक किसी दूसरे मकाम पर गए, वहाँ एक मीठी कोई लाई खाते नहीं, उसके अंदर क्या है, उसके अंदर ये क्या है वो है, लुत्फ आता क्या नहीं मिठाई मिट्टी जिस खाने से, बाद में क्या है ए जी वो ये है, ऐसा होता क्या नहीं। लाइलमिन के बावजूद अगर इस फल की शीरनी को खाता हूँ, इसकी हलावत और शीरनी इसके जाहिर और बातिन फायदे से मैं महरूम नहीं रहूंगा। पांचवी दलील, जिस तरह कुरान के माना और मतलब मकसूद है, इस तरह इसके अल्फाज की तालीम और तलावत भी एक अहम मकसद है। ये अजीम शान मकसद है कि कुरान करीम ने अल्लाह के रसूल के फराइज नबूवत को हुई दिया। अल्लाह लकद मन अल्लाह वल मुमिन इस बसफीम रसूल मिन यतलू अलैहिम आयातिही व यज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुल किताब वल हिकमत व इन कानू मिन क़ब्ल लफी ज़लालिम मुबीन। दरहक़ीक़त अल्लाह ने ईमान वालों पर बहुत बड़ा एहसान किया कि उन्हीं में से उन्हीं की जिन्स में से एक पैगंबर को भेजा जो इनको अल्लाह ताला की आयतें पढ़कर सुनाते, इनका तस्किया करते हैं, जो किताब की और फहम की बात हकीकत की बात नहीं बताते हैं। बेशक लोग इससे पहले सिर्फ गुमराही में थे, एक जगह आए थे, चार जगह आयत ऐसी आई वो लजी बैसफी रसूल मिनहुम, वही है जिसने रसूल को भेजा जो उन्हें किताबुल्लाह की तलावत करते हैं, उनका तस्किया करते हैं, किताब हिकमत की तालीम देते हैं, इससे पहले खुली गुमराह के दर थे। ये सूरह जुमा की आयत। सूरह बकरा के अंदर भी आयत है, यह आयत है सूरह बकरा के अंदर कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ है वो बस फीहिम रसूलन मिन्हु, अल्लाह उनमें रसूल को भेज जो उन्हें तेरी आयतों की किताब की तलावत करे, किताब की हिकमत की तालीम दे, उनका तस्किया करे। जिस चीज को अल्लाह के रसूल के फराइज है नबूवत क्या है, तिलावत किसकी होती है, माना की होती है कि अल्फाज की होती है, तिलावत किसकी होती है, अल्फाज की होती है, पहला फरीजा खराब किया जा रहा है तो फिर ऑब्जेक्शन कर सकते हैं तुम्हें कि अभी माने पढ़ रहे सर तिलावत अल्फाज की होती है। अल्लाह के रसूल के फराइज नबूवत में पहला वलीन फरीजा है जो है तिलावत आयात है, तो उम्मत का इसके बारे में ख्याल करना कि गैर जरूरी है, अरे बेअदबी है, खुद सोचना है बेअदबी है, बड़ी जसारत है कुरान करीम के मुकद्दर अल्फाज तमाम बुलूग का चश्मे है। अल्फाज तो अल्फाज से सब माने निकलते हैं, अल्फाज पढ़ना बेमानी का तो कैसा हो सकता है, बेकार का तो कैसा होता है, कुरान करीम की माना तो अल्फाज ही से निकलते हैं, उसी से सब समझ रहे हो, उस अल्फाज से तो माने का समंदर निकलता है, उन्हीं अल्फाज के अंदर है माने, तुम अल्फाज पढ़ना बेकार कैसा हो सकता है। खुदा न खास उम्मत के यहां से अल्फाज से कुरान का शब्द छूट जाए, तमाम उलूम के सोते खुश्क हो जाएंगे, उम्मत का सिर्फ कलाम इलाही की लज्जत हलावत से महरूम हो जाएगी, बल्कि कुरान के उलूम हमारी सही दमान हो जाएगी अल्फाज को छोड़ दिया, इसलिए कि लफ्ज की इबादत की साफ कराते हैं, मालूम है ना लफ्ज किस तरह लिखा गया क्या है। एक साहब ने किताब भेजी है गुजरात के, 10 किताबें हैं, किताबत कैसी है कुरान की, और फिर तिलावत कुरान की तिलावत के किस तरह से तिलावत करना चाहिए उसका एक इल्म अलग है, किताबत कैसी थी वो उसका इल्म अलग है, उसकी तिलावत करने का इल्म अलग है, किसी भी किताब के बारे में ऐसा नहीं हुआ मालूम है। अगर बचपन में कुरान ना पढ़ा जाए तो बड़े होकर आसाब दहन मुंह के पट्टे रग कुछ ऐसी सख्ती आ जाती है जिससे जबान में हरूफ अदा करने की इब्तदा से हुगर नहीं होती, फिर हरूफ उससे बड़ी उम्र में अदा नहीं होती। अगर तोते की तरह मुसलमान बच्चों के लिए कुरान पढ़ना बेसुध हो तो नौ मुरूद बच्चे के कान में अजान देना बिल्कुल बेफायदा होता, फिर अजान को देखो परेशान अल्लाह बोले अजान देखो उसे क्या सुना समझता है क्या, अल्फाज भी समझता नहीं, माने तो समझ दूर रहा, अल्फाज समझता बच्चा,
अल्फाज सजारा खान उसके अल्फाज का असर क्या होता है अलग ही अल्लाह का नाम जा रहा है उसके अंदर, कोई मामूली चीज नहीं जा रही है, क्या जा रही है तुमको ऐसा दिख रहा है, उसके असरात है अपनी जगह। इस तरह बच्चे कमरे में नमाज के लिए चंद सूरतें याद कराई जाती हैं, याद रखते बचपन होने याद करे थे सब। नमी दिल सबसे ज्यादा फायदा जो बच्चों को तोते की तरह बेफहम मतलब पढ़ाने से मुशाहदा कहता है, अगर कोई उसने समझे कि ये कुरान खान लड़के की ज्यादा बाअदब और कम आजाद देखे जाते हैं, जो लोग कुरान पढ़े बच्चे वो कितने बाअदब रहते, खाली सिर्फ नाजरा पढ़े बच्चे, जो नहीं पढ़े वो कैसे रहते, दोनों बहुत बड़ा फर्क इधर तक नहीं दे, दोनों किस्म के बच्चों में कितना बड़ा फर्क रहता है। कुरान पढ़ने वाले पढ़े हुए बच्चे, मकते में पढ़े बच्चे और मकते में नहीं पढ़े बच्चे, दोनों में बहुत बड़ा फर्क होता है। ज़हीन बच्चे मुवासलत के लिहाज से सहारे कुरान का दूर पढ़ने पर कादिर हो जाते हैं, फिर कोई ज़हीन बच्चा है अरबी पढ़ा दिए, नीचे अगर उर्दू उससे मिलती जुलती है ना, खत्ती मुवासलत है ना, तो जो तर्जमा पढ़ने काबिल हो गया, उतनी मुश्किल जबान सीख लिया है वो खाली, तो वो पढ़ना क्या मुश्किल है उसके लिए। तो ये करिश्मे दो काम हो गए, सिर्फ अब जबानी पढ़ाए उसको तो और एक काम हो गया उसका, तर्जमा पढ़ रहा है बच्चा, क्या होना। तो ये जो है काम में दो काम हो रहे उससे। कलामुल्लाह में मुतकलिम, कलाम किसका है, अल्लाह का है, उसके अंदर अल्लाह की तजल्ली है, जिसका कलाम है उसके अंदर उसकी तजल्ली होती है। लिहाजा जरा तलावत करने के वाले के कलब पर अल्लाह की तजल्ली आपकी ज़ात और सिफात का उरूद होता है, वो जोर होता है, मुजाहिदा से रास्ता तवील होता है, तिलावत से रास्ता एकदम शॉर्ट। किसकी बात कर रहे थे, अल्लाह की, उसका कलाम पढ़ रहे, वो जल्दी आपको रास्ता तय हो जाएगा। कुरान तो किरात तिलावत और विर्द खानदानी की किताब से पढ़ा, खानगी किताब से है ये पढ़ा जाना, इस्लाम की एक मुस्तकिल इबादत है जो माना फहम से जुदागना का मौजू है। फिर ये विर्द कोई ऐसे आम अंदाज का नहीं है, कुरान की चंद सतरें किसी बैठ कर पढ़ ली जाए और रख के तिलावत है, बल्कि कसरत तिलावत ही इसका कदाद है। चुनाचा यतलून हक तिलावती एक तफसीरिया है कि कसरत तिलावत की जाए, इसकी कोई हद मुकर नहीं है। एक पारा योमिया से लेकर यह कुरान योमिया तक इसमें दाखिल है, इसलिए कुरान की लुगत व जबान अरबी रखी गई है, क्योंकि ये कुरान योमिया या निसुल सुरुबा योमिया पढ़ने वाला उस सूरत में कसरत तलावत का वजीफा अदा कर सकता है, जबकि कुरान अपने अल्फाज की खिफत यानी आसानी के सबब सलासत बासानी जबानों पर चढ़ जाए, इसके लुगत में कोई शिकल तशद्दुद न हो जो जबानों पर अदागी बोझल हो जाए, जिससे रवां न पढ़ा जा सके, बस सिर्फ अरबी जबान में पाई जाती। वो न शकील है न अदायगी में कठिन है, न जबान के लिए एंठन है, इसको इख्तियार किया गया है, वरना मकसद तिलावत और कसरत कभी हासिल नहीं हो सकती थी। तो तिलावत जो है सिर्फ एक मरतबा थोड़ा सा पढ़ने से नहीं कहते, बल्कि कसरत से पढ़ने को तिलावत कहते हैं, ये एक दूसरा पॉइंट लिख रहे होना। कुरान करीम से नफा और अजर साहब जाहिर और बातिन इस्लाह सलूक हासिल में सबसे अहम शर्त यह कि गफलत और बेतवज्जी लापरवाही बेफिक्री की तरफ न पढ़ा जाए, उसे न पढ़ा जाए, बल्कि तवज्जो के साथ पूरी कामिल तवज्जो से हुजूरी कल्ब से पढ़ा जाए, उसकी तरफ तलावत और समात की जाए, वरना बजाय नफा और सवाब के जरूर गुनाह होने का सख्त अंदेशा है। इसकी दलील यह कि कुरानी आयत यह है कि इन नफीजा लेकर जिक्रा, बेशक इसमें नसीहत है, लिमन कान अलहु कल्बुन उसके लिए जो दिल रखता है, ओ अलकसम वो शहीद, इस जिक्र के अंदर उस शख्स के लिए बड़ी इबरत है जिसके पास समझने वाला दिल है, जो कान लगाकर सुनता है, जो खुद पढ़ रहा है या किसी पढ़े से पढ़ने वाले को सुनता है,
इसके दिल में समझने वाला दिल है या खुद बात को समझ ले, दिल हाजिर करे। तो सिर्फ जबानी पढ़ रहा है, बगैर माने किस पढ़ा तो भी इफेक्ट्स होता जरूर, नहीं होता कर ये मत समझो। तो इसलिए फरमाया कि अलकसम व शहीद, दिल हाजिर हो उसका। गफलत लापरवाही बेतवज्जी असर होने नहीं देती। बस जिस मौसर कुरान मजीद महल काबिल है दिल बेदार में वाको वाक्य वाको, या कम से कम अपनी तिलावत को गौर से सुने, असर पैदा होने की शर्त कामिल तवज्जो। इधर उधर कर लेते कैसे करे तो नहीं, तवज्जो से सुने जरूर असर होगा उसका। गफलत बेतवज्जी हायल न हो, इंशाल्लाह जरूर नफा होगा। इस तरह कुरान के फहम और माना समझने के लिए जरूरी है कि नेकियां इख्तियार की जाएं। अभी तलावत की माने कुरान के फहम और माना को समझने के लिए, बुराइयों से बचा जाए इस पर अमल करने के लिए फहम का रास्ता खुलने में मदद मिलती है। जलालुद्दीन सुयूती ने इत्कान की किताब है, कुरान के उसूल की तफसीर पर किताब है इत्कान फी उलूमिल कुरान। ये किताब हमको एक साहब लग गई थे, अल्लाह ताला हमको जज़ा खैर दे, दुनिया बाकी नहीं रहे। इत्कान फी उलूमिल कुरान खतीब सब लग गए थे, सऊदी अरब में थे उन्होंने, हैरान रह गए कौन पढ़ने वाला किताब पर पूछे। किताब आ गई, मैं आई बात जाके देखा, उसे मैं पढ़ने लगा एकदम ये होगा, अरे मैं कौन पढ़ता कि नहीं पढ़ता, तुझे पढ़ रहे ना, चलो मुझे खुशी है ऐसे किताब का था इत्कान फी उलूमिल कुरान, कुरान के उलूम के बारे में किताब है इत्कान। इत्कान अगर किसी के दिल में देखो क्या है, तकबुर बिदत नफ्स परस्ती दुनिया की मदद मौजूद है, और कोई गुनाह का आदि है, या जिसका ईमान कमजोर है, गैर मुस्तनद लोगों की तफसीर कबूल कर लेता है, वो तो ना कुरान समझ सकता है ना कुरान के असर उस पर खुलेगी। ये सब नहीं होना, सब चीजों से बचने वाला पाक दिल आदमी। इसकी दलील ये फरमाने खुदावंदी है सअसरिफु अन आयातिल लज़ीन यतकब्बरून फिल, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं मैं अपनी आयतों को उन लोगों से फेर देता हूँ। आयतों से फेर देता हूँ मतलब क्या, आयतों के मतलबों से फेर देता हूँ, जो तकब्बुर करने वाले बगैर हक के मुतकब्बिर लोगों से कुरान की आयतों को छीन लेता हूँ। तकब्बुर क्या है, हक बात को टुकड़ा देना। हक आपके पास आया, कबूल किया आपने, ठीक है, नहीं कबूल किया चलो हो गए आप मुतकबिल में शामिल हो गए। हक बात आपके पास आई, आपने कबूल किया क्या, तो कबूल नहीं किया चलो रास्ता ही अलग हो गया। देखो वो तो उसकी बात आई, दो धारी तलवार आई हक क्या करे। अल्लाह ताला असरिफु अनायातिल लज़ीन यतकब्बरून फिल अर्ज, जो तकबर करते हैं जमीन के अंदर मेरी आयतें फिर छोड़ देता हूँ। मुतकब्बिर लोगों से कुरान की आयत को छीन लिया जाता है, पढ़ते वक्त दिल अल्लाह की अजमत कुरान की रफ़त से मामूर होना चाहिए, नूर यकीन रखना चाहिए, कुरान से नफा उठाने का यही तरीका। खवास व आमाल कुरानी के चंद शाहकार नमूने, شافعي رحمة الله عليه أنه شكا إلى رجل رمضان شافعي رحمة الله عليه سے منقول ایک شخص نے آپ سے آنکھ کے درد کی شکایت کی، تو ان لوگوں نے جو ہے یہ کہ اللہ کا کلام ہے اسے شفا ہوتی ہے یہ خیال سے، کہاں حدیث میں دکھا ہو دیو، حدیث میں نہیں ہے بات چیزیں حدیث میں ضرور نہیں کر کے نہیں، ये तो है कि कुरान से शिफा हासिल करो, जिसने कुरान से शिफा हासिल नहीं उसको शिफा नहीं कर अल्लाह बोले। शिफा दो चीजें मैंने कहा अल्लाह ताला ने, एक तो शहद में रखी है और दूसरी कुरान में रखी है। तो एक शख्स हो कि शाफी रहमतुल्लाह अलैह अन्नहु शका इलैहि रजुलन रमदन, आंख के दर्द की शिकायत की, तो मौसूफ ने क्या लिखा है कागज पर, फकशफना अनका गिताक, जो पर्दा आता है आंख पर, तो ये आयत है कशफना अन का किताब,
हमने उसका पर्दा निकाल दिया और बस रुकल योम हदीद कौन सी सूरह काफ की आयत है शायद उसका तर्जमा यह है कि अब तक कहां है किधर है जन्नत किधर दोजख है सब बोलता था नहीं अचानक तेरा पर्दा उठा दिया देख है क्या नहीं सब फकशफ नगता का जो पर्दा था उठा दिया तो तेरी आंख आंख आज जो है नजर तुझ तेरी आंख सब खुल गई देख फरिश्ते हैं जन्नत है दोजख है ये आयत मतलब है तो उन्होंने कागज लेके उसके बांध दिया सब कुछ उसके चला गया था उस पर जो पर्दा आया था पर्दा निकल गया अब लोग करते थे वैसे बड़े अल्लाह वाले थे उनकी हुआ वैसे अब दूसरा मत ऐसा लिखे इधर क्लियर नहीं हो रहे मुतल्ला को लिखेंगे जो है ये इसकी हामिला को लिखना चाहिए था सुफियान सूरी रहमतुल्लाह अलैह तो ये आयत जो है हामिला को लिखकर जो है थानी ने लिखा है हम कर रहे हैं फौरन जो है आयत लिख कर कैसे अच्छा हुआ आयत लिखकर प्लास्टिक के उसके पैर को बांध देते रान को बांध देते अब सब तो देखे रहते पहले से उसका स्कैनिंग फलाए सब नॉर्मल होते इंशाल्लाह कभी ऐसा नहीं हो कि बांधे डिलीवर हो जाती तो जो औरत गलती से मुतल्लका लिखे मुतल्लका नहीं बल्कि हामिला लिखे हामिला औरत को जो है बांध दिए बल्कि वो सब ये अब उसका मालूम है कि अब हमल डिलीवरी शुरू होने वाली है और एक जो है सही मुस्लिम के अंदर है इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु बोले थे वो एक दो चार आए थे तो वो यहाँ हाथ को बांधना है ये रान को बांधना है हमारे कुरान में था नहीं लिखा है ये रान को बांधना है ये उसको बांधना है इंशाल्लाह जरूर डिलीवर हो जाती है कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं आती तो ये सूरह इंशिकाक के आते हैं जैसे जमा इंशक्कत वजनत रुबियो हक्कत जब आसमान फट जाएगा और वो इस उसका हक ये है कि वो फट जाए अपने रब का हुक्म मान ले वो हक्कत वो इज अर्ज मुद्दत और जमीन फैल जाए वलकत में आप या जो कुछ है उसमें से निकाल दे बिल्कुल किसी मुनासिब में अंदर जो कुछ है निकाल कर बाहर डाल दे वो तखलत और खाली हो जाए वजनत के रबिया हक्कत और अपने रब का हुक्म मान ले उसको हक है यह हक उसके लिए कि अपने रब का हुक्म माने तो ये जो है आयतें लिखकर ये तो बाकायदा हम कुछ रखे सोचे आते ही वो पेशेंट सब देखे रहते हैं अब डिलीवरी होने वाली है यानी पेन शुरू हो गया है बांध छोड़ देते अब आपके लिए قال الغزالي وكان بعض الصالحين في اصبهان اصابوا اسر بول فكتب في صفة البسملة وبست الجبال بسا فكانت هباء منبسا ومد الارض والجبال فدكت دكا دكا والقى عليه الماء وشرب فيه فيسر له البول والقى سر امام غزالي فرماتے ہیں اصبهان میں بعض صلاح کو پیشہ کی تکلیف ہو گئی تو انہوں نے ایک کاغذ پر بسم اللہ الرحمن الرحیم کے علاوہ یہ آیتیں لکھی वो बुस्त दिल जिबालो बस्सा पहाड़ पीस दिए जाएंगे तो काना थबा मोहम्मद साहब बिल्कुल ये हो जाएंगे हुमल दिल अर्ज जमीन उठाई जाएगी वो जिबालो वो दुख दिन दर्दा वो भी जो है टुकड़े टुकड़े कर दी जाएगी फिर इस कागज पर इस पानी को लिख कर कागज जो है पानी पर डाला गया वो पानी पी गए उसकी वजह से पेशाब में जो तकलीफ हुई थी ऊपर तो क्या लिखा है उनको पेशाब की तकलीफ थी असा बहु असरुल बोली
पेशाब की तकलीफ थी किसी को, पेशाब रुक गया था तो जो है वो पानी पी गए, इसकी वजह से अल्लाह ने पेशाब की तकलीफ दूर फरमा दी। फिर पथरी को खारिज फरमाया, लेकिन पथरी को खारिज फरमाया गया। सालबी, सालबी से रिवायत नकल की गई है फी तफसीरी अन्न कौल लिकुल नबर मुस्तकर वसफत आलमून यकतब अला काफज वयूज अला शक्ति दरसी अलवजी यबरु बिज़्निल्लाह। सालबी ने अपनी तफसीर में नकल किया है तो यह आयत लिकुल नबर मुस्तकर, हर खबर के लिए एक टाइम मुकर्रर है, सोफत आलम अन करीब तुम जान लोगे, ये लिखकर एक कागज पर लिखकर दाल का दर्द था उसको रख देते थे, कम दाल का दर्द। हकिया ये वाकया जो है जौजी ने इब्न नासिर से उन्होंने बयान किया, इब्न जौजी अन इब्न नासिर ने दोनों ने वाकया को बयान किया है, अन शेख अपने शेख से अन मैमूना बिन शाह को मैमूना बिन शाकुला बगदा दिया, इनते इबादत गुजार खवातीन में से थी, वो फरमाती हैं कि जो है हमारा एक जो है कानत कालत आजना जारुल्लना फसल्लैतु रकअतैनि वकरअतु मिन फातिहति कुल्ली सूरतिन आयतुन हत्ता खतमतु कुरान वकुल्तु अल्लाहुम्मा इक्फिना अमरहु सुम्मा निमतु वफतहत ऐनी فإذا به قد نزل وقت السهر فزلت قدمه فسقط ومات। हमारा एक पड़ोसी था इसने हमें तकलीफ पहुंचाई, ये जो है मैमूना बिनती शाकुला बहुत बड़ी बात गुजार औरत थी, तो मैं दो रकात नमाज पढ़ी और मैंने हर सूरत के शुरू की आयत पढ़ी, हर सूरत की शुरू की आयत, फिर अल्लाह से दुआ की कह अल्लाह तू इसके मुकाबले हमारा काफी हो जा, एक फिना हो तू ही काफी हो जाए इसके मुकाबले में, इसका बदला तुम ले सकते नहीं जो दे रहा है। रात को दुआ नमाज पढ़ के दुआ करके सो गई, तो सुबह हो गई, सुबह उठा क्या होता सही हो उठा छत से नीचे उतरने लगा, इसका पांव फिसल गया, गिर कर मर गया। बस जरूर ने फरमाया कि हक तारानी नूरानी हरूफ ने मुकद्दात को चार सूरतों में शुरू में फरमाया, गालिबन सूरह अराफ सूरह रहर सूरह मरियम सूरह शोरा मनकूल है। अब्दुलरहमान बिन औफ साहबी हैं रजी अल्लाह तआला अपने जिस माल असबाब औलाद की फा चाहते थे इन पर इन हरूफ को लिखते थे, कौन सी है सूरह मुकद्दात के हरूफ, और बाद हजरात जब दरिया का सफर करते थे इनको पढ़ लेते थे, इनके जरिए से हक ताला अल्लाह से हिफाजत चाहते थे। वो फरमाते थे कि हरूफ खुश्की तरी में जिस जगह पर पड़े जाते हैं इनके पढ़ने वाले की जान माल औलाद सब की हिफाजत सब महफूज रहती और ज़ाया होने से डूबने से महमूद रहता है। इमाम गज़ाली ने अपनी किताब ख़वासुल कुरान में बाज़ आरिफीन का लिखा है कि बाज़ मज़ूर था दरिया में तूफान आता तो सूरतों के शुरू के हरूफ मुकद्दरात को किसी ठिकरी पर लिख कर दरिया में डाल देते थे, खत्म मुकद्दरात लेकर डाल दिए तूफान खत्म हो गया, तो हक ताला ये गुम से देर ठहर जाता था, मौजें जो भर आती थी मौजें सुकून हो जाती मौजों को, वही मैमूना का वाक्य है। उकिये अन इब्न हाला कान फी दारिया हायतुन लहु जौफुन वखलत हाती रुकत वदवातुआ वनावलतुआ वकतबत फी रुकती शेयन वखलत दा फी सक्फ मिनु फबकानहु मिन 20 सनतन फलमा मात ज़कर तो ज़ालिक अल किरतास फकुमत फखसु आयत फइज़ा हरकत इन अल्लाह यमसिकु समावाति वल अर्ध अन तज़ुला या ममसिकु समा वल अर्ध अमसिकु। मैमूना शाकुला थे ना बिनती शाकुला साहबजादी से मनकुल हैं उनके बेटे से, उनके घर में एक दीवार में बहुत बड़ा खला था, दीवार में खला था
अलग कर लेगी कि कागज दबात लाओ, कागज दबात लाए उसे। उन्हें दोनों चीजें बेटा बेटे को बोली तो बेटा लेकर आया। वालिद ने कागज में कुछ चीज लिखी और मैं चाहे कागज उस दीवार के सुराख में रख दो। तकरीबन 20 साल उस सुराख में रहा, कुछ भी नहीं हुआ। उसकी वालिदा की वफात हो गई तो मुझे वो कागज याद आया, मैं उठा और वो कागज लेने गया, उठा थी दीवार धर्म से गिर पड़ी, दीवार गिर पड़ी। मैंने कागज खोल कर इसमें ये याद लिखी थी, इन्ला युम्सिकु समातु वल अर्स अंतजुला, अल्लाह ही जो है आसमान को रोके हुए कि जमीन पर गिरने से रोके हुए, या मुमसिकु समा वल अर्ज, अमसिकु ए अल्लाह आसमान को जो है थामे हुए रोक दे। ये आयत लिखी थी उन्होंने, यकीन अल्लाह ताला ने आसमान जमीन को आसमानों को जमीन पर गिरने से रोके हुए, वो अपनी जगह से हिट जाए, अरे आसमान जमीन को रोकने वाले इसको रोक दे। ये बात लिखी थी उसने, औरत ने उठा लिया कागज गिर गया। عبداللہ بن عمر قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الصیام والقرآن یشفعان لعبدی یقول الصیام ربی انی منعت الطعام والشراب فی النهار فشفینی ویقول القرآن ربی منعت النوم باللیل فشفینی فیہ فیشفعانی شفعانی۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا روزہ اور قرآن دونوں بندے کے لیے شفاعت سفارش کریں گے۔ रोजा अरस करेगा कि जो है ए रब इसको तुमने दिन में खाने पीने से रोक के रखा, तू इसके बारे में मेरी सिफारिश कबूल फरमा। और कुरान अरस कर गया अल्लाह मैं इसको रात में सोने से रोक के रखा, नींद से रोक के रखा, तू मेरी सिफारिश कबूल फरमा। दोनों की सिफारिश कबूल की जाएगी और उसको जन्नत में दाखिल दिया जाएगा। कयामत में कुरान मजीद जवान मर्द की शक्ल में आया, कैसा आएगा तो ऐसा बोल रहे कुरान क्या किताब कैसा होगा, तो शक्ल देंगे अल्लाह ताला, हर एक को एक शक्ल दी जाएगी। मौत को बुरी औरत की शक्ल दी जाएगी, मौत को बुरी शक्ल दी जाएगी और पुल सरात पर लाया जाएगा। कौन है जानते हैं तो क्या जाता है, ये मौत है तुम्हारी, सबका हिसाब किताब हो चुकेगा। हिसाब किताब होने के बाद जन्नत वाले अरे जन्नत वाले जन्नत वाले जन्नत में जाएंगे। तुम जानते हैं क्या क्यों क्या है ये मौत है, देखो इसको जुबा किया जा रहा है और इसके बाद कोई मौत नहीं। अरे जन्नत हमेशा रहेंगे, अरे जन्म हमेशा रहेंगे, ये सुनते हैं जन्नत की खुशियां खूब बढ़ जाएंगी, अरे जन्म की गम बहुत बढ़ जाएगी, कि मरना च नहीं है, अरे तो छुटकारा होता था मरने के बाद, छुटकारा छुटकारा भी नहीं है। तो मौत जो है एक बुढ़िया शक्ल शक्ल में लाई जाएगी। तो ऐसी चीज जो है कुरान मजीद एक जो है एक नौजवान मर्द की शक्ल में आकर सिफारिश करेगा। बाज़ रिवायतों में आते हैं कुरान मजीद जवान मर्द शक्ल में आएगा और कहेगा कि मैं हूं उसने तुम्हें रातों को जगाया था, दिन को प्यासा रखा था। हदीस शरीफ पेशा रहा है, कलाम शरीफ की हिफ्ज़ का तकाजा है कि रातों को नौफिल में इसकी तिलावत करे। कुरान चुना हुआ दस्तरखान है किसका, अल्लाह का। रवत दारमी बिसनादी अन अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इक्रुल कुरान फइन्न अल्लाह तआला لا يعذب قلبا والقران وان هذا القران معذبة الله فمن دخل فيه فهو امن ومن احب القران فليبشر। दारमी ने दारमी हदीस की किताब है, अपनी सनद से अब्दुल्लाह बिन मसूद से रिवायत किया है, अल्लाह के रसूल ने कहा इरशाद है कि कुरान की तिलावत किया करो, जिस शख्स ने अपने दिल में कुरान को महफूज किया अल्लाह ताला इसको अजाब में फरमाएंगे। यकीनन कुरान अल्लाह ताला का दस्त ये है, खाने यगमा सब चीज़ें इस पर रहने खाने की नजर की हुई हैं, जिस शख्स में दाखिल हो गया मामून हो गया, जिससे कुरान से मोहब्बत है वो इस नेमत पर खुशी मनाएगा। कुर्रा के लिए कयामत के दिन सिफारिश बनकर आएगा कुरान। रवल मुस्लिम مسلم جو حدیث کی طور جو روایت کیا ہے ان ابی وما سے روایت کیا ہے ان رسول صلی اللہ علیہ وسلم قال اقرؤوا القران وانه ياتي يوم القيامه شفيعا لاصحابي
मुस्लिम रिवायत है, इमाम अबू रिवायत किया है कि अल्लाह का इरशाद, तुम कुरान पढ़ा करो, इसलिए कुरान कयामत के दिन अपने पढ़ने वालों की, तिलावत करने वालों की सिफारिश बनकर अल्लाह की बारगाह में हाजिर होगा। कयामत के दिन कुरान की खास शक्ल दी जाएगी, इसे क्या है ना, नौजवान की शक्ल दी जाएगी, वो आएगा। कुरान मजीद सारी कायनात में अल्लाह को सबसे ज्यादा महबूब है। रबत दारमी ने अपने सरा से अपने उमर रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत किया है, अल कुरान अहब्बु इलल्लाहि ताला मिन समावाति वल अर्ज़ मन फी। दारमी ने अपनी सरात के जरिए अपने उमर से रिवायत किया, अल्लाह के रसूल शाह फरमाया कि कुरान मजीद अल्लाह के नजदीक सारी चीजों से महबूब, आसमान जमीन उसके अंदर जो कुछ में सबसे महबूब है तो कुरान। तब जो ताल्लुक भी रखता, सोचो ऐसी चीज है अल्लाह की, अल्लाह को सबसे महबूब चीज है, उससे हमारा ताल्लुक नहीं तो कैसे होंगे। कयामत के रोज कुरान बसूरत अमल तुम्हारे मुआफिक और तुम्हारे मुखालिफ, तुम्हारे खिलाफ हुज्जत बनेगी। आदर क्या करते हैं बोलो। अन अबी मालिक अशअरी قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن حجة لك أو علي أبو مالك الأشعري حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد نقل کرتے ہیں قرآن تیرے حق میں دلیل ہوگا یا تیرے خلاف دلیل، تم نے اس کے مطابق عمل کیا ہے، چلو قرآن بولا کہ یہ میرے مطابق عمل کیا ہے، اے اللہ اس کو نجات دے دے، اس کے خلاف کیا ہے، اے اللہ میرے خلاف کیا ہے، اس کو تو جہنم میں بھیج دے۔ اب کیا کرتے ہیں وہ لوگ، تو ہم لوگ اس کے خلاف کر رہے ہیں۔ کل میں جو لوگ تھے ہمارے درس دیکھے نا، کسی شخص کا انتقال ہوتی اس کا ترکہ فوراً تقسیم ہونا ہے، سب مکس ہے، سب لوگ کھا رہے ہیں، سب لوگ حرام کھا رہے ہیں، مرتی ولی رجال نصیب میں مردوں کے لیے جو کچھ بھی چھوڑا ہے ان کے والدین اور رشتہ داروں نے، ولی نسائی نصیب میں مات، قرآن اللہ تعالیٰ بول رہا ہے سورہ نساء کے اندر، इस्तेमाल कर सकते हैं इतने हत्ता कि अगर वो जो मैयत है उसके पैसों से ऊपर चार डाल लगे खरीदिए वो भी तरके में है, उसका हिस्सा भी तरके में आता हूं, किसके हिस्से में जाना भाई वो। तो बहुत से लोगों ने जो है बिल्कुल बेफिक्र के साथ जिंदगी कट रही है, छह सात तो छह सात थे लेकिन तो हजारों लोग मर चुके हैं ना भाई, याद तेरा नहीं बल्ला मैं देखो इस रमजान के अंदर छह सात आदमी नमाज पड़े हम, कितने के लोग मर गए, किसका तरका तकसीम बोलो, कौन करते रहे कर बोलो चलो सब हराम खा रहे, हराम खाने वाले की इबादत कबूल नहीं होती मालूम है नहीं पूरी। फिर उसके बाद जो है किसी की एक जमीन बाली जमीन यहां से वहां तक लेकर कितने लोगों का सब जो है उनके उनका प्लॉट कितना है, उन्हें कितना आगे एक्सटेंड करें, ये रोड देख लो उसके बाद वो रोड देख लो। हमारे बचपन में हम देखे रोड कितने थे, झंडे कट्टे के पास जो हरे शिखर जाने में इतनी चौड़ी रोड थी, बहुत बड़ी चौड़ी रोड थी, बड़ी बड़ी लारा जा सकते थे, उसके बाद वहां से डॉक्टर बांगी घर से लेकर वहां जाने रोड इतनी बड़ी थी, कितने रोड़ा थे सब चौड़े, सब तंग ऐसा तंग कि कोई गाड़ी जा सकती थी। प्लान के मुताबिक 60 फीट की रोड है, प्लान 60 फीट की रोड है, वो जब कितनी थी बट एकदम खुली थी। हम बचपन में देखते थे कि एक आदमी एक सीढ़ी अपने आगे नहीं बढ़ा सकता था, बेधड़क आदमी बढ़ा था। सब कुरान के खिलाफ है क्या नहीं, कुरान कुरान से कुरान की तालीम के खिलाफ है क्या नहीं बोलो। जो एक बाली जमीन लेगा मन खजन शिब्रम में लर्जी युद्ध को अमल कहते सब अर्जी सात जमीन को तो उस गले में डाला जाएगा। ठहर तेरा अभी हिसाब करना है क्या क्या करेगा अभी बोलो, नशा दिया जाएगा उसको, कितने लोग हैं क्या नहीं, हमें क्या चीज दो फुट लिए हैं, दो फुट हमें क्या बहुत नहीं है, दो फुट तेरी दीवार एक बारिश का जिक्र कर रहे हैं तो दो फुट बोल रहे हैं, तुम्हें भी ले जी हमें सब दिन लेंगे हमारे कॉलोनी के लोग तुम्हें भी ले आओ। कैसा अजीब हाल है, तुम्हें फतवा मंगाए थे उनसे फतवा मांगो कन्नड़ में करे कोई आदमी सुनने से। कुरान करीम बामल कारी के लिए मकबूल सिफारिशी, बेअमल कारी के लिए शिकायती बनेगा। इधर रवा इब्न हिब्बान वल बैहकी अन जाबिर, जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि
अल कुरान शाफियन व मुशफिन, शिफात करने वाला भी और उसकी शिफात कबूल की जाएगी, वो भी होता है। जब सिफारिश करे आप ऐसा नहीं, शाफियन व मुशफिन, मुशफिन जिसकी शिफात कबूल की जाएगी वो ऐसा है। वो माहिलिन व मुसद्दिक, मुसद्दकुन मन जालहू अमामहू खादहू इलल जन्नती व मन जालहू, जो कुरान को आगे करता है उसके पीछे चलता है, उसकी कुरान की कुरान को फॉलो करता है। कुरान एक ऐसा सिफारिशी है जिसकी सिफारिश कबूल की जाएगी, ऐसा शिकायत करने वाला जिसकी शिकायत भी कबूल की जाएगी। जिस शख्स ने इसको अपने आगे रखा यानी इसको पेशवा बनाया, इसके मुताबिक अमल किया, उसको जन्नत की तरफ खींच कर ले जाएगा। जिस इसको पसे पुछ डाल दिया मन जालो खल्फ जहरी साक हो ना जहनमे की तरफ ले जाएगा। ये तो अल्लाह कलाम है, तुम कैसा करें सोचो। पूरी कायनात में कुरान बगैर माल के भी हकीकी दौलत है, कुरान के बगैर अमीरी दरकत फकीरी है। कुरान के बगैर क्या है? अखर अबू याला व तबरानी मैंने हदीस अभी हो रहा से अल कुरान गिनन ला फकर बादो वला गिना दो नको हदीस ही सिर्फ जो है जोश में कही बात नहीं। अबू याला और तबरानी ने अबूरा से रिवायत किया कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कुरान ऐसी दौलत है कि दौलतमंदी बादशाह इसके बाद किसी किस्म की फकीरी नहीं। कई की फकीरी, इतने बड़े इतनी बड़ी दौलत तुम्हारे पास है, कई परेशान होते हैं वो, गुर्बत अफलास तंजी बाकी नहीं रहती। कुरान मजीद के बाद कोई, कुरान मजीद के बगैर कोई गिना गिना नहीं। कुरान मजीद ने कितनी दौलत किया, बेकार की दौलत कुछ काम नहीं आती तेरी, बोले देखा तो मुफलिसी और फकीरी। कुरान मजीद के अलावा दूसरी चीज जो गिना और मालदारी और बेनियाज हासिल हो तो पायदार मजबूत नहीं है। यहाँ जो चीज तुमको कुरान के बगैर हासिल होने वाली है वो पायदार नहीं है। जो दौलतमंदी हासिल होती है तो पायदार मजबूत नहीं है, लेकिन जो गिना दौलतमंदी कुरान के जरिए हासिल होती है वह दायमी और हकीकी। और बहुत पस्त ख्याली है कि चार पैसे के लिए कुरान मजीद को पढ़ा जाता पढ़ा जाए। अलबत्त गिना या कल भी आखिरत की नजर से कुरान को मशगूल करके जाए तो दुनिया खुद खुद हाथ जोड़कर हाजिर होती। कुरान को दुनिया कमाने का जरिया न बनाया। कुरान करीम कुरान कायनात की सबसे बड़ी दौलत है जिसका मुकाबला दुनिया की कोई नेमत नहीं कर सकती। जिसको ये दौलत हासिल है इससे बड़ा कोई अमीर नहीं। और जो हामिल कुरान नहीं है चाहे इसके पास कानून का खजाना भी क्यों ना हो वो दौलतमंद नहीं है। हकीकी दौलत तो कुरान है जो दुनिया आखरत में काम आने वाला है। आखरत में दौलत का फिदिया नहीं चलेगा मगर कुरान जरूर चली बनेगा। दुनिया में भी कुरान दुनिया माफिया के अंदर भी सबसे मुस्तकनी कर देगा। उम्मत मोहम्मदिया के लिए शर्मा इफ्तिखार कलाम अल्लाह शरीफ है। अनायशा रजी अल्लाह ताला अन्हु قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان لكل شيء شرفا يتناهون به وان بها امتي وشرف القران رت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے نقل کرتی ہیں ہر چیز کے لیے کوئی شرافت اور افتخار ہوا کرتا ہے اس سے لوگ فخر کیا کرتے ہیں میری امت کی رونق افتخار قران مجید ہے یعنی لوگ اپنے باپ دادا کے خاندان سے فخر کرتے ہیں ہمارے باپ ایسے تھے فلان تھے یہ دولت سے یہ سب کرتے ہیں फकर करने का चीज क्या है कुरान है। हर चीज के लिए शराफत इफ्तिखार जरिया करता है इससे लोग फकर क्या करते हैं। मेरी उम्मत की रौनक इफ्तिखार क्या है कुरान है। लोग अपने बाबा वजदाद से खानदान से बहुत चीज से शरकत करते हैं और मेरी उम्मत के लिए इफ्तिखार का जरिया है तो कुरान। अन उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इन्नल्लाहा यरफ़ू यह हदीस आ चुकी है कि अल्लाह ताला कुरान के जरिए से बहुत से कौमों को यरफ़ू बुलंद खबर पहुंचाते हैं, बहुत से लोगों को नीचे गिरा देते हैं, यज़ब याखरीन बहुत से लोगों को पसील कर देते हैं। कुरानी बेअमली बायस जिल्लत है। अल्लाह का इरशाद है कि इस उम्मत के बहुत से मुनाफिक कारी होंगे, दिल में ईमान नहीं होगा, अमल नहीं करेंगे। इब्न अफ़ज़ा को कुरान को दो रफा रखने में कुरान की जरूरत होता तो ये है।
आमिर वासला कहते हैं कि हजरत उमर ने नाफे बिन अब्दुल हारिस को मक्का का हाकिम बना रखा था, वो नाफे थे असल में। उन्होंने एक मरतबा दरियाफ्त किया कि जंगलात का नाजिम किसको मुकर किया है, इब्ने अब्जा को मुकर किया। अब्दुल हारिस थे तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला उनको पूछे कि जो है जंगलात का हाकिम किसको नाजिम किसको मुकर किया है, उन्होंने इब्ने अब्जा को मुकर किया। और तुम्हें पूछा इब्ने अब्जा कौन शख्स है, हमारा गुलाम है। तुम्हें इतना इसके ये गुलाम को ऐसा अमीर क्यों बनाया तुम, गुलाम तो कम इल्म है कम जहन वाला होता है, कहा कि किताब अल्लाह का पढ़ने वाला है किताब अल्लाह का पढ़ने वाला है। तो बेशक अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि किताब के जरिए से अल्लाह बहुत से लोगों को बुलंदी और पहुंचाता है और बहुत से लोगों को नीचे उतार देता है। नकल पड़ेंगे भी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल करीम रब्बना वलमना अनफुसना वइल्लम तगफिर लना वतरहमना लकूनन्ना मिनल खासिरीन रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन वफिल आखिरति हसनतन वकीना अज़ाबन्नार أنت ولينا في الدنيا والآخرة توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدي إنك على كل شيء قدير إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما طائمة مقبولة تودنا نقرأ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب